Hey guys, welcome back to my channel. This is Vishakha. I hope you all are doing well. So if you are watching me for the very first time, I would be really happy if you'll take a moment and subscribe to my channel. Hit the bell icon for further notification. So aaj ka video hone wala hai about epilators. So what are epilators? How we use the epilators? Are they painful or not? Everything I'm going to cover up in this video. So if you want to know, then please keep on watching this video till the end. Struggles to get rid of their body hair. Some or the other way they get rid of the body hair. Some go for waxing, some go for shaving. So similarly, epilating is also a process to get rid of the hair. So epilator क्या करता है? Same तरीके से work करता है जिस तरीके से waxing work करती है. Waxing क्या करती है? आपके बालों को root से निकालती है. So same way epilator भी यही work करता है. It take out your hair from the roots. So specifically आज मैं जिस epilator की बात करने वाली हूँ, this is the brown silk epilator 7, this is the 561 series. So specifically इस product के बारे में मैं बात करने वाली हूँ. I'm going to share my reviews about this particular product and what all things they have with it. Everything I'm going to show in this video. So सबसे पहले देखते हैं कि इसके अंदर क्या है. So guys, ऐसा नहीं है कि मैंने ये अभी ऑर्डर किया है और नया नया आते ही मैं आपके साथ रिव्यू शेयर कर रही हूँ. नो, आई हैव पुट दिस इन दिस बॉक्स जस्ट फॉर यू गाइज टू शो द पैकेजिंग ऑफ दिस बॉक्स. आई हैव बीन यूजिंग दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट फ्रॉम लास्ट वन ईयर, सो डोंट गेट कन्फ्यूज. सो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि वॉट ऑल थिंग्स कम विद दिस प्रोडक्ट. सो एज आई ओपन दिस बॉक्स, वट आई गेट इज अ यूजर मैनुअल for using the epilator. Then I get 2 years warranty card with this particular product. And then let me show you the epilator. This is how the epilator looks. This is very easy to hold. Bahut hi comfortable hold hai aur bilkul bhi heavy nahi hai. And then you can see your tiny glittery particles are there. So काफ़ी good looking सा भी है. इधर पीछे भी glittery area है, मतलब दिस ये जो area है this is completely glittery. So काफ़ी elegant look है इसका. And if I talk about the head, this area, so ये जो beads हैं, these beads are to provide extra comfort to you while you are epilating. ये आपकी skin को massage provide करते हैं when you are doing the epilation. And then it has a pivoting head. So क्या होता है, जो आपके curvy areas हैं उसमें ये इस तरीके से move करता है, so it prevents you from getting any injury. देन सबसे अच्छी बात यह है कि इट हैज़ दिस स्मार्ट लाइट. तो जैसे ही आप इसको ऑन करते हो, दिस लाइट्स गेट टर्न ऑन और ये आपके छोटे से छोटे हेयर को फाइंड आउट करने में हेल्प करती है. सो एकदम प्रिसाइज और एकदम एक्यूरेटली एपिलेट करने के लिए दिस लाइट हेल्प्स अ लॉट. एंड देन इसमें आप यहाँ पे स्पीड भी एडजस्ट कर सकते हैं. यू कैन सी दिस इज़ 0-0, मतलब ये बंद है अभी. देन यू कैन एडजस्ट द स्पीड टू 1 or 2. इनिशियली आपको 1 पे ही यूज़ करना चाहिए. एंड देन व्हेन यू गेट यूज टू इट, देन यू कैन गो एंड ट्राई इट ऑन द सेकेंड वन. एंड देन सबसे अच्छी बात मेरे को इसकी ये लगी कि वी कैन यूज़ इट अंडर वाटर एज वेल, बिकॉज दिस इज़ कंपैटिबल, दिस इज़ वाटर प्रूफ. सो हम इसको नॉर्मली भी यूज़ कर सकते हैं एंड अंडर वाटर ऑल्सो वी कैन यूज़. देन वन मोर प्लस पॉइंट इज़ दिस कैन बी यूज़ कॉर्डलेस. हमें कोई कॉर्ड अटैच करके, चार्जिंग कॉर्ड अटैच करके यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है. इसको आप डायरेक्टली ऐसे ही यूज़ कर सकते हो आफ्टर चार्जिंग इट फॉर 1 आवर. दिस इज़ गोइंग टू वर्क फॉर अराउंड 45 to 50 मिनट्स. सो सबसे अच्छी चीज़ इसकी ये है कि दिस हैज़ बीन रिकमेंडेड बाई डर्मेटोलॉजिस्ट एज वेल. प्लस दिस रिमूव्स 4x shorter hairs of your body. So now अब start करते हैं with the attachments. I'll show you the attachments, what all attachment it has. Guys, this epilator has 5 different heads. So एक head में आपको already show कर चुकी हूँ, this massager one. So let me show you the other heads. So the first one is this very tiny head. So this head is for your facial hairs. So if you want to remove your facial hairs or if you like to remove your facial hairs, then you can use this cap on this epilator and you can remove your facial hairs. So next one is this precise cap or precision cap. This precision cap is used for the areas जहाँ पे आपको like
underarms. So underarm ke areas mein you cannot use a big cap because it is going, this is a sensitive area and it can hurt you. So for those kind of areas we use this precision cap. And then the next one is this efficiency cap. This cap is again similar to the other one, the first one which I showed you. So this has again a pivoting head for the curvy areas and this has a texture like this. So this one I use very rarely because I love to use that massager one. So the next one is a trimmer head. So what you can do is aap epilator head ko pura nikal ke ye trimmer head apply kar sakte ho wahan pe. Aur agar aapko apne hairs trim karne hain, so if someone is having long hair growth and if you want to trim your hairs, you can use this trimmer. और क्या होता है कि अगर आप डायरेक्टली अपनी लॉन्ग हेयर ग्रोथ को एपिलेट करना स्टार्ट करोगे देन इट इज़ गोइंग टू हर्ट यू गाइज. सो इट्स बेटर टू ट्रिम योर हेयर्स विद दिस ट्रिमर एंड देन जब बाल छोटे हो जाएंगे देन यू कैन एपिलेट योर हेयर्स. सो दिस इज़ हाउ इट लुक्स, यू कैन सी. एंड इट कम्स विद दिस काइंड ऑफ अ कैप. सो इफ़ आई रिमूव दिस, और अगर आप डायरेक्टली इसको यूज़ करोगे तो बहुत शॉर्ट हो जाएंगे हेयर्स. एंड इफ़ यू वॉन्ट अ लिटिल बिट लॉन्ग हेयर्स then you can use this cap and then use the trimmer. So if you want to remove the cap, then what you have to do is from the sides you have to lift it up and you have to remove it. Very easily it is going to remove. And then aapko dusri bhi same way se lagani hai. ये जो एरो दे रखा है, यू कैन सी दिस एरो ऑन द बैक. सो ये आएगा पीछे की साइड और जहाँ पे एरो नहीं है वो फ्रंट में आएगा. सो लाइक दिस यू हैव टू सी. सो एरो पे एरो, यू कैन सी हेयर, एरो पे एरो आना चाहिए. सो आपको क्या करना है, इसको इसके ऊपर ऐसे रखना है एंड देन पुश इट इन एंड दिस इज डन. दिस इज ऑल यू हैव टू डू फॉर चेंजिंग द हेड ऑफ दिस वन. सो गाइज, अगर आपको इसका एपिलेटिंग हेड चेंज करना है विद अ ट्रिमर हेड देन वॉट यू हैव टू डू इज, आप यहाँ देख सकते हो ये जो एरो, ये बटन है, एरोज के जस्ट नीचे ये बटन दे रखा है. सो आपको इसको प्रेस करना है, ऑटोमेटिकली ये ऊपर लिफ्ट हो जाएगा और आपको इसको रिमूव कर लेना है. सो लेट मी शो यू, यू हैव टू प्रेस दिस और जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे ये अपने आप ऊपर लिफ्ट हो गया और आपको इसको रिमूव कर देना है. और फिर ये जो ट्रिमर हेड है इसको सेम वे से आपको अप्लाई करना है लाइक दिस. आप इसके अंदर इसको फिक्स करो और इसको प्रेस इट इन. सो दिस इज सो ईजी टू यूज एंड सो ईजी टू चेंज द हेड्स. सो दिस इज हाउ यू हैव टू डू. एंड देन इट ऑल्सो कम्स विद दिस काइंड ऑफ अ ब्रश टू क्लीन द हेयर्स फ्रॉम द एपिलेटर. एंड देन इस तरीके का एक बैग भी आता है टू कीप ऑल दीज कैप्स एंड हेड्स. एंड देन एक और चीज आती है, लेट मी शो यू, दिस इज अ बिकिनी लाइन ट्रिमर. सो फॉर दिस इज फॉर बिकिनी एरिया एंड दिस इज कमिंग विद अ ट्रिपल ए बैटरी. सो आपको इसको बैटरी लगा के यूज करना है. यहाँ पे इसका अगेन ऑन ऑफ बटन है. सो ऊपर करने पे ये ऑन हो जाएगा और आप इसको बहुत ही इजीली यूज कर सकते हो, बिल्कुल भी टफ नहीं है. सो नाउ लेट मी शो यू द डेमो पार्ट. सो कैन यू गाइस सी दिस हेयर ग्रोथ. ये मैंने आपको दिखाने के लिए ही ग्रो की है सो दैट आई कैन शो यू हाउ टू एपिलेट इट. सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद द एपिलेशन. और जब हम इसको स्टार्ट करेंगे तो यू कैन सी दिस लाइट विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट. सो इससे आपको एकदम प्रिसाइज लुक आएगा. सो लेट्स स्टार्ट. सो अपोजिट डायरेक्शन में कर रही हूँ मैं. सो यू कैन सी कुछ चीजें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ. बिफोर यू स्टार्ट एपिलेटिंग यू शुड नो ऑल दीज थिंग्स. जब भी आप एपिलेट कर रहे हो सो नेवर अप्लाई एनी बॉडी लोशन और एनी एलोवेरा जेल और एनी पाउडर. ऐसा कुछ भी लगाना नहीं है आपको, एकदम अपने रॉ हैंड पे आपको एपिलेट करना है, अदरवाइज हेयर्स रिमूव नहीं होंगे. देन सेकेंड वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि आप जब भी एपिलेट कर रहे हो तो उस एपिलेटर को आपको स्लोली मूव करना है, बहुत जल्दी जल्दी मूव नहीं करना है. उससे क्या होगा कि आपका हेयर ब्रेक हो जाएगा
आपका एपिलेट नहीं होगा. देन ऑलवेज रिमेंबर कि आपको अपनी हेयर की अपोजिट डायरेक्शन में एपिलेट करना होता है और आपके एपिलेटर को 90 डिग्रीज पे रख के आपको मूव करना होता है, अदरवाइज अगेन हेयर ब्रेक होगा, एपिलेट नहीं होगा. देन थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग फॉर सेंसिटिव स्किन पीपल इज कि अगर आपकी स्किन बहुत सेंसिटिव है देन आपको इवनिंग में एपिलेट करना चाहिए, क्योंकि क्या होगा कि आप जब अपनी स्किन को एपिलेट करते हो तो आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाती है, और जब आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाती है और उसके बाद आप सन एक्सपोजर में जाते हो तो वो सन और डैमेज करता है आपकी स्किन को इरिटेट करता है. सो इट्स बेटर टू यूज इन इवनिंग इफ यू हैव सेंसिटिव स्किन. उससे क्या होगा कि आपकी स्किन को रिलैक्स करने का टाइम मिल जाएगा, पूरा नाइट मिल जाएगा, जिससे कि आपकी स्किन रिलैक्स हो पाएगी, काम डाउन हो पाएगी. एंड देन जब भी आप एपिलेट करते हो उसके बाद आप एलोवेरा जेल लगा सकते हो, या फिर आपकी बहुत ही सेंसिटिव स्किन है देन यू कैन यूज आइस क्यूब्स. आइस क्यूब से क्या होगा कि जो भी ओपन पोर्स होंगे वो क्लोज हो जाएंगे. सो दीज आर ऑल द टिप्स. प्लस अगर आप ये वाला एपिलेटर यूज करते हो देन दिस इज अगेन कैन बी यूज इन वाटर ऑल्सो. दिस इज अ वाटर प्रूफ एपिलेटर, सो आप हॉट शावर लेते टाइम भी यूज कर सकते हो. सो वो भी आपका पेन रिड्यूस करेगा. अगर आपको पेनफुल होता है तो आप इसको हॉट शावर में यूज कर सकते हो टू एपिलेट योर हेयर्स. सो वन मोर थिंग यू कैन डू इज, अगर आपको पसंद नहीं है कि पानी के अंदर आपको एपिलेट करना है, मतलब ड्यूरिंग योर शावर इफ यू डोंट वॉन्ट टू एपिलेट, देन वॉट यू कैन डू इज टेक अ हॉट शावर. उससे क्या होगा आपके पोर्स खुल जाएंगे. सो जब उसके बाद आप इमीडिएटली एपिलेट कर लो तो उससे आपके जो पोर्स खुल जाएंगे तो आपको पेन कम होगा. सो गाइज आई हैव बीन यूजिंग दिस फ्रॉम पास्ट वन ईयर. सो जब से ये कोरोना स्टार्ट हुआ है हम लोगों का बाहर निकलना बंद हो चुका है. प्लस जब पहले लॉकडाउन हुआ था उस टाइम पे हम लोगों को पूरा रिस्ट्रिक्शंस था, वी कैन नॉट गो आउट. सो एट दैट टाइम आई डिसाइडेड टू बाय एन एपिलेटर बिकॉज आई डोंट लाइक हेयर्स ऑन माय बॉडी. सो आई थॉट व्हाई नॉट टू गिव इट अ ट्राई एंड बाय एन एपिलेटर, एंड आई एम नॉट रिग्रेटिंग बाइंग दिस. दिस वन इज अ ग्रेट इन्वेस्टमेंट यू गाइज. If you are willing to do this, you can do this because again we have to stay indoors and now also we cannot go outside and it is not even safe to go outside. So it's better to invest in such thing. And even if corona nahi hai, तब भी ये काफी अच्छा इन्वेस्टमेंट है. यू कैन गो एंड परचेज इट. ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मुझे अच्छा लगा, दैट्स व्हाई आई एम शेयरिंग विद यू गाइस. सो आई बॉट दिस फॉर अराउंड 5500 रुपीस. हर अलग अलग साइट पे इसके प्राइस अलग अलग हैं. सो जहां पे भी आपको ये चीप मिले वहां से यू कैन परचेज इट. एंड देन वन मोर थिंग गाइज, आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि डज इट हर्ट्स. सो गाइज क्या आपको वैक्सिंग हर्ट करती है? क्वेश्चन इट योर सेल्फ. अगर आपको वैक्सिंग हर्ट करती है तो जिस लेवल की आपको वो हर्ट करती है काइंड ऑफ सिमिलर पेन होगा. अगर आपको वैक्सिंग हर्ट नहीं करती है देन यू आर नॉट गोइंग टू फील एनीथिंग. और इसमें ये भी है कि आप तीन चार बार में आपकी बॉडी यूज टू हो जाएगी एंड देन यू आर नॉट गोइंग टू फील एनी पेन. बहुत ही बेरेबल पेन होगा जो कि आपको मतलब रियलाइज भी नहीं होगा कि कुछ हो रहा है. सो गाइज आई विल रियली रियली रिकमेंड, इफ यू आर विलिंग टू बाय यू कैन परचेज दिस वन विदाउट एनी डाउट. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे गाइज. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. इफ यू लाइक माई वीडियो एंड इफ यू फाउंड इट इंटरेस्टिंग देन डोंट फॉरगेट टू प्रेस द लाइक बटन. और अगर आपको कोई क्वेरी है देन यू कैन कॉमेंट डाउन बिलो. और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज गो एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. बाय बाय.